वॉशिंग मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? आपका फर्स्ट ऑप्शन है अभिकेंद्रीय, सेकंड ऑप्शन है अपकेंद्रीय, थर्ड ऑप्शन है उपयुक्त दोनों, तथा फोर्थ ऑप्शन है बलाघूर्ण। आपका सही उत्तर है सेकंड ऑप्शन अपकेंद्रीय। वॉशिंग मशीन अपकेंद्रण के सिद्धांत पर कार्य करता है। अपकेंद्रीय बल वह बल होता है जिसके कारण किसी गतिशील वस्तु में केंद्र से दूर भागने की प्रवृत्ति होती है। ये वो आभासी बल होता है जो अभिकेंद्रीय बल के समान तथा विपरीत दिशा में कार्य करता है।